हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी को फिर से स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन रिव्यू पर। तो दोस्तों, आज हम फिर से हाजिर हुए हैं एक नई मेडिसिन की रिव्यू के साथ। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तुलसी प्लस सिरप के बारे में, जो पैलेटेबल, नॉन टॉक्सिक एंड रिलायबल कॉफ एक्सपेक्टोरेंट है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इस कॉफ सिरप के बारे में पूरी जानकारी देंगे आप सभी को। तो वीडियो के स्किप ना करके वीडियो के अंत तक ज़रूर देखें। और दोस्तों, वीडियो को पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इस कॉफ सिरप के बारे में बताएंगे, साथ ही कॉफ एक्सपेक्टोरेंट क्या होते हैं उसके बारे में भी आज हम बताएंगे वीडियो के आगे। तो उससे पहले हम देख लेते हैं इसमें कौन कौन सी इंग्रेडिएंट हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि इसमें कई तरह के आयुर्वेदिक मेडिसिन इसमें ऐड किया हुआ है, जैसे कि वशाका, तुलसी, जस्टी मधु और भी बहुत सारे इसमें मेडिसिन ऐड किया हुआ है। और दोस्तों, बात करें इसकी यूजेस के बारे में, तो दोस्तों ये कॉफ सिरप खास करके कोल्ड, कॉफ और ब्रोंकाइटिस में यूज़ करते हैं। ब्रोंकाइटिस क्या है उसके बारे में आज हम इस वीडियो में थोड़ा बहुत आसान भाषा में जानेंगे। तो दोस्तों, जैसे कि ब्रोंकाइटिस, इसमें से हम ब्रोंकी को अलग कर दे तो ये समझने में बहुत आसान होगा। ब्रोंकी यानी दो बड़े हमारी सांस की नली जो फेफड़े तक सांस पहुंचाता है, उस ब्रोंकी में इन्फेक्शन की वजह से इन्फ्लामेशन हुआ है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक बहुत ही हेल्पफुल ट्रिक आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों, ट्रिक ये है कि किसी भी बीमारी के नेम के पीछे अगर ये 3 शब्द अगर दिख जाए, TIS, तो इसका मतलब है कि आगे का जो पार्ट है यानी ऑर्गन में बीमारी है। जैसे कि जैसे टॉन्सिल हमारे शरीर का एक ऑर्गन है, उसके पीछे टिस लगा दो, टॉन्सिलाइटिस मतलब टॉन्सिल में कुछ प्रॉब्लम है। फेरिंग्स के पीछे TIS लिखा हुआ है, फेरिंजाइटिस। पेनक्रियास हमारे शरीर का एक ऑर्गन है, तो उसके पीछे पेनक्रियाटाइटिस, और पेनक्रियास में कुछ प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, ब्रोंकाइटिस में कुछ इन्फेक्शन की वजह से ही, खास कर वायरल इन्फेक्शन की वजह से ही जो इन्फ्लामेशन होता है, और उसकी वजह से ही कॉफ, रौंची और व्हीजिंग साउंड भी दिखने को मिलता है। और दोस्तों, ये तुलसी सिरप उस ब्रोंकाइटिस को भी ठीक करने में मदद करता है। और दोस्तों, ये सिरप जो है वो चिल्ड्रेन, एडल्ट्स दोनों ही ले सकते हैं। और प्राइस की बात करें तो ये 93 रुपये में आता है। और दोस्तों, ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है और ये इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फिर भी आप ये ओवरडोज नहीं लेना चाहिए, खास करके, और एक्सपायरी डेट देख कर ही खाना चाहिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इस तुलसी प्लस सिरप के बारे में बस इतना ही रिव्यू था, और मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नई मेडिसिन की रिव्यू के साथ।